क्योंकि लड़कियां बहुत तमीज से चीखती हैं। हाँ? नहीं, कुछ तो चीखती नहीं, वापस अंदर ले जाती हैं, ये रोक लेती हैं, कुछ पावर्स होती हैं इनमें यार। मेरी एक फ्रेंड है, उसको छींक आती है, वो जोन में ही चली जाती है। 1 सेकेंड, गई। मैं क्या आत्मा बुलाई थी क्या? मैं तेरे सामने बैठा, मेरी फट गई यार, क्या हो गया तुझे? वो बहुत ही कॉन्शियस रहती कि ना पब्लिकली छींक ना निकल जाए मेरी। लेकिन कई बार आप नहीं रोक पाते। तो एक बार हम एक रेस्टोरेंट में बैठे थे, करती, मैं क्या हो गया, करी, मैं खुल के चीख, फेफड़े फट जाएंगे तेरे। ये आंखों के डेले बाहर आ जाते हैं भाई छींक रोकने से। और वो इसमें भी एम्बैरेस हो गई है। सॉरी, ओह गॉड, ओह फादर, आई हैव सिन्ड। और मैं साइड पे बैठा हूँ, मैंने कहा, I'm like, सॉरी क्यों? छींक बाहर ही नहीं आई। भाई छींक बाहर आती है, दूसरे का मुंह गीला होता है, फिर आप सॉरी बोलते हो ना यार। What are you sorry about? बल्कि मेरी प्रेजेंस की वजह से तू खुल के नहीं छींक पाई, आई एम सॉरी। मैं रूम से बाहर जा रहा हूँ, तू अकेले में बैठ के अच्छे से अच्छी तो कर ले। ये कैसे जिंदगी जी रही है यार, इतना घुट घुट के। और ये हम लौंडों को छींकते देख लो, हम आदमियों को। हमारी छींक नहीं होती, हमारा परफॉर्मेंस होता है। देखा कभी किसी अंकल को? हरिओम माता रानी।